बाइक में पिकअप कैसे आ गया? इतना ज्यादा क्लच प्लेट का कचरा और मेटल पार्टिकल्स इसके अंदर भरे हुए हैं। दोस्तों, जो आप लोगों की बाइक में से कटर पटर की आवाज आती है, इंजन के साउंड बढ़ जाते हैं, वो आते किस तरीके से? देखिए, जो इसका टाइमिंग चेन का ये टेंशनर है, अगर ये लूज पड़ जाता है या फिर इसकी जो टेंशनरिंग की जो टड़ होती है ये खराब हो जाती है तो ये आवाज करता है। देखिए, ये पूरी तरीके से खराब कैसे होता है, ये अंदर बैठ चुका है और अभी जब ये अंदर बैठने लगे तो समझ जाइए कि आपका चेन टेंशनर और चेन खराब हो चुकी है। तो अब क्या करना है, हमने इसको चेंज करना है। और ये खराब कैसे होता है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ऑयल की सप्लाई की वजह से। देखिए, ऑयल की सप्लाई यहाँ से कम होती है, इसके अंदर कितना ज्यादा कचरा भरा हुआ है। ये जो आपकी क्लच प्लेट के पार्टिकल्स होते हैं, डस्ट पार्टिकल्स होते हैं सब मेटल के, वो यहाँ आके ऑयल पंप की जगह पे फंस जाते हैं। तो आप इसको क्लीन जरूर करवाएं अपनी गाड़ी में और अंदर से सफाई जरूर करवाएं। ये सारे काम करके आप अपनी गाड़ी का रख रखाव कर सकते हैं।